फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त मोहम्मद उमर ज़मान आपको मैं जठोल फैंसी पोल्ट्री क्लब में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम आए हुए हैं जठोल वचा फार्म में। यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग वीडियो आज दिखाने वाले हैं। 1 नहीं, 2 नहीं, 5 नहीं, 10 नहीं, 15 नहीं, 20 नहीं, 30 नहीं, पूरे 34 बच्चे, उनकी भी अनलोडिंग। 1 नहीं, पूरे 2 ट्रक आएंगे, उनकी आपको पूरी अमेजिंग किस्म के हम अनलोडिंग दिखाएंगे। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके यहाँ पे पीछे, अभी थोड़ी देर बाद हम जाके आपको नीचे से भी सारा दिखा के आते हैं। इस टाइम हम आ चुके हैं फॉर्म के अंदर। यहाँ पे कुछ देर बाद इतने ज्यादा बच्चे आ जाएंगे कि आपका देख के दिल खुश हो जाएगा। आपने इतने इंशाल्लाह एक फॉर्म के अंदर कभी नहीं बच्चे देखे होंगे। मेरे चैनल को सबसे पहले लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बहुत जल्द पहुंच सके। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके कि ये बहुत ही आला फॉर्म बना हुआ है। व्यूवर्स, अब आप देख सकते हैं पहला ट्रक उतरना शुरू हो चुका है। तेरी इतनी रोशनी कहाँ से आ रही है? नाव फर्क लगाया ना। खोलिए फ्राई। हाँ जी, है ना पसंद अच्छे माशाल्लाह। हाँ जी, माशाल्लाह ये फुल ब्लैक कलर का बच्चा है। छड्डी ना फाड़ के लाई। माशाल्लाह ये ब्राउन कलर का। खोल यार का मिनट मारो। खोलिए। ये 18 बच्चे हैं ना। लाया फाड़ के कहाँ लगा, यहाँ आगे लग। ਕੰਮ ਬਣਾਇਆ ਢਾਲ मैंने बड़ा ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਹ। ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਸੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਸਾਡੀ। ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਕਰ ਆਹ ਪੰਮੀ ਜਿਹੜੀ आगे पानी तो टेकते फिरते जी आखिरी बच्चा रह गया है इस ट्रक पे। हाँ वो तो गर्मी हैगी वैसे। इस बच्चे की गिरा नहीं खुल रही और आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे एक कलर के बच्चे हैं। विजिट करके देखिए, इंशाल्लाह बहुत आपको मज़ा आएगा। ये दूसरा ट्रक भी उतरना शुरू हो चुका है। भाईजान मोबाइल रोशनी बालना तेरे मुझको मोबाइल है जेब च
ਫੜਨੀ ਨਾ ਭਾਣਾ ਫੜ ਕੇ ਫੁੱਲ ਕੇ ਲਈ ये जी माशाल्लाह बच्चों की जोड़ी है ये। यहाँ पे गट्टा बहुत ज़्यादा उड़ रहा है। ओह ओह ਫਾੜੀ ਨਾ ਤੋਂ ਫੜਾ माशाल्लाह ये दो जा रहे हैं। ਫੱਟੇ ਫੁੱਟੇ ਰੱਖੋ ਫੱਟੇ ਫਦਾ ਯਾਰ ਫਰਿਆਦ अभी बस ये दूसरा ट्रक भी उतर चुका है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट में बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। अगर आप हमारे पास विजिट करना चाहते हैं ईद कुर्बा के लिए हमारे पास बच्चे लेना चाहते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर ऑनर का नंबर लिख दिया है। शुक्रिया।